गाइस एक पाकिस्तानी ने मुझे चैलेंज किया कि अगर यदि तुम्हारे पास हिम्मत है तो पानी के ऊपर पेंटिंग बनाकर दिखाओ। और इस काम को अंजाम कैसे दिया जाए ये मैं अब दिखाता हूँ। इस ग्लास में से मैं लूंगा एक बूंद पानी और धीरे धीरे इसे कागज पे टपका दूंगा और उसके बाद धीरे से उसमें कलर डाल दूंगा। इसी प्रोसेस को रिपीट करके आज मैं एक छोटा सा पेंटिंग बनाने जा रहा हूँ और मुझे इस आर्ट को लगभग 5 मिनट के अंदर अंदर तैयार करना है, नहीं तो फिर कागज ये पानी को सोख लेगा। और यहाँ पे एक और मुसीबत ये भी है कि पानी की बूंद थोड़ी ऊंचाई से गिर गई तो वो फूट जाएगी। पानी की बूंदों को तो मैंने बना दिया, अब इसमें कलर करने की बारी है। गाइस इस आर्ट को बनाने के लिए तो बहुत पेशेंस की जरूरत है, लेकिन आपको पता है जब कोई वीडियो को लाइक नहीं करता है ना तो ये पेशेंस भी टूटने लगता है। और गाइस अगर आप लोग को समझ में आ गया कि मैंने क्या पेंट किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।